अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूँ वलीद रज़ा और आपको वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल अलीफ़ किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलीफ़ किचन में बनाने जा रहे हैं आलू के साथ बहुत एक मज़ेदार सा स्नैक तो जब आप ये बना के अपने बच्चों को खिलाएंगे तो बिलीव मी आपके बच्चे डेली इसकी फरमाइश किया करेंगे तो आइए चलते हैं और बिना कोई देर किए मज़ेदार सा स्नैक बनाना शुरू करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आलू का मज़ेदार सा स्नैक बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 500 ग्राम आलू लेकर इनको छील लिया था इनका छिलका उतार दिया था और अभी हम इनको करेंगे बॉयल और बॉयल करने से पहले हमने इनको मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेना है इस तरह हमारे आलू जो हैं वो जल्दी कुक हो जाएंगे तो जब तक हम आलू के पीसीस कर रहे हैं आपको बताए देते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल अलिफ किचन सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को इधर ही रोक दीजिए और सबसे पहले हमारे YouTube चैनल अलिफ किचन को सब्सक्राइब करके अपना बना लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट रेसिपीज़ हैं वो सबसे पहले हमारे प्यारे मेंबर्स तक पहुंच सकें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है बेल आइकन को प्रेस कर लिया है तो आप वीडियो को देखना शुरू कर सकते हैं तो आलूओं को हमने मोटे मोटे टुकड़ों में बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है अभी हम इनको करेंगे बॉयल और बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में पानी को गर्म कर लिया है और यहाँ पे हम इसमें शामिल कर देंगे आलू और यहाँ पे हमने सारे आलू इस गर्म पानी में शामिल कर देने हैं इसको कवर कर देना है और कवर करके हमने मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छी तरह गल जाने तक बॉयल कर लेना है जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमने आलुओं को बॉयल करके एक बाउल में निकाल लिया है और इसका जो पानी था उसको डिस्कार्ड कर दिया है ज़ाया कर दिया है और यहाँ पे अभी हमने इन आलुओं को बिल्कुल बारीक जो है वो मैश कर लेना है तो मैं यहाँ पे एक इस तरह का पोटैटो मैशर लूँगा और इसमें डाल के सभी आलुओं को मैश कर लूँगा लेकिन अगर आपके पास ये पोटैटो मैशर नहीं है तो आप जो दूसरा स्टैंड वाला होता है या जो स्पैचुला होता है या जो वुडन स्पून होता है लकड़ी का चम्मच होता है उसकी मदद से भी आप इन आलुओं को बिल्कुल बारीक फ़ाइन मैश कर सकते हैं तो ये देखिए यहाँ पे हमने सभी बॉयल किए हुए आलूओं को अच्छी तरह से फाइन मैश कर लिया है तो यहाँ पे अभी हम इसमें शामिल कर देंगे छः खाने के चमच कॉर्नफ्लोर और कॉर्नफ्लोर शामिल करके हमने इसको अच्छी तरह से गूंद के इसकी एक डो बना लेनी है तो यहाँ पे हमारी जो आलूओं की डो है वो बनके बिल्कुल रेडी है और अभी यहाँ पे हमने इस डो को चार हिस्सों में डिवाइड कर लेना है और यहाँ पे अभी हमने इनमें से एक पोर्शन लेना है और इसको रोल करके हमने इक्वल साइज में इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है और इनके गोल बॉल्स बना के हमने इनको साइड पे रखते जाना है तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं के बॉल्स बना लिए हैं और अभी यहाँ पे हम एक मैनुअल जूसर लेंगे जिसकी मदद मतलब से हम ऑरेंज का या संतरे का जूस निकालते हैं और यहाँ पे अभी हमने एक बॉल लेनी है और इसको थोड़ा सा फ्लैट करके हमने इसके ऊपर इस तरह करके इसको प्रेस कर लेना है तो ये यह देखे यहाँ पे हमारे पास एक पोटैटो बास्केट या एक पोटैटो शेल बन गया है और इसी तरह हमने बाकी जितने भी पोटैटो बॉल्स हैं उनके शेल्स बना लेने हैं तो ये देखें यहाँ पे हमने सभी बॉल्स के जो पोटैटो शेल्स हैं या पोटैटो बास्केट्स हैं वो बना कर रेडी कर लिए हैं अभी हम इनका अगला प्रोसेस स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे अभी हम इनको करेंगे फ्राई और फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन में ऑयल को गर्म कर लिया है ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए जो ही आप कोई भी वुडन स्टिक या वुडन स्पून इसमें डालेंगे और बबल्स अगर तेज़ी से बनना शुरू हो जाएँ तो इट्स मीन आपका ऑयल फ्राइंग के लिए बिल्कुल रेडी है और अभी यहाँ पर हमने ये जो पोटैटो शेल्स बनाए थे इनको फ्राई करते जाना है डाल देना है गरम ऑयल में और इनको हमने लाइट ब्राउन हो जाने तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमारा जो पोटैटो स्नैक है यहाँ पोटैटो शेल्स हैं वो अच्छी तरह से फ़्राई हो चुके हैं और ये देखें इनका कलर कितना ख़ूबसूरत सा गोल्डन हो चुका है और अभी हम इनको निकालेंगे एक सौ ट्रेनर में और इसी तरह जो बाकी के सारे पोटैटो शेल्स हैं उनको भी फ्राई कर लेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह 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 यहाँ पे हमारे जो पोटैटो का स्नैक है या पोटैटो शेल्स हैं वो बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हैं तो ये बहुत ही क्रिस्पी होते हैं बाहर से और अंदर से बिल्कुल नरम सॉफ़्ट होते हैं तो अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की ये पोटैटो स्नैक की एक डिफरेंट सी ज़बरदस्त सी रेसिपी जिसकी पसंद आई होगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और अपने बच्चों को डेली या कम से कम वीक में एक बार बना के लाजमी दीजिएगा तो इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रज़ा को इजाज़त दीजिए Allah Hafiz